اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں چیئرمین عام لوگ پارٹی پاکستان نسیم صادق. عام لوگ پارٹی، کیونکہ یہ آپ کو نام سے ہی لگ رہا ہے کہ یہ عام لوگوں کی جماعت ہے، عام لوگوں کا ایک یونٹ ہے، عام لوگوں کی ایک پلیٹ فارم بنایا گیا ہے کہ جس میں ہم اکٹھے ہو سکیں. اور وہ جو پاکستان کی طاقت ہیں، جو پاکستان کے مالک ہیں، جو پاکستان کے وارث ہیں، ان کو بتانا کہ یہ ملک آپ کا ہے. عام لوگ پارٹی 2014 22 اکتوبر کو الیکشن کمیشن آفس میں رجسٹرڈ ہوئی. ہم نے پہلا الیکشن جو 2015 کا بلدیاتی الیکشن تھا، اس میں ہمیں فرسٹ حصہ لیا. الحمدللہ کہ ہم نے 4 سیٹیں نکال لیں. پھر اس کے بعد ہماری جد و جہد جاری رہی اور پارٹی کو نشان جو ہے وہ جھونپڑی ملا. جھونپڑی کے نشان پہ پھر ہم نے 2018 کا قومی اور صوبائی الیکشن میں حصہ لیا. الحمدللہ ہم نے 39 کینڈیڈیٹ کھڑے کیے، اور میں نے خود بھی گجرانوالا کا جو حلقہ ہے 81 اس میں الیکشن پارٹیسپیٹ کیا اور لوگوں کو الیکشن کا مقصد بتایا. عام لوگ پارٹی الحمدللہ گجرانوالا میں اس کا مرکز 14 سیکٹری 8 اس کا موجود ہے. اس طرح اسلام آباد میں، اسی طرح بلوچستان میں، کراچی میں، رحیمیار خان میں، لاہور اور مختلف ضلع ڈویژن میں ہم الحمدللہ میرے جیسے عام لوگ بیٹھے ہیں. چونکہ یہ عام لوگ پارٹی ہے، آپ جیسوں کی ہے، ہم جیسوں کی ہے، ہم عام لوگ ہیں، ہمارے مسائل ایک جیسے ہیں. ہمیں جو پرابلم ہیں وہ 70 سال سے درپیش ہیں، اس کا مقابلہ کرنے کے لیے یہ پلیٹ فارم ہے. ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ آئیں، میرا ساتھ دیں، عام لوگ پارٹی کا ساتھ دیں، میری ٹیم کا ساتھ دیں. عام لوگ پارٹی کے پاس الحمدللہ ایسے دماغ موجود ہیں، ایسے ویژنری بندے موجود ہیں کہ پاکستان کو مشکل حالات سے باہر نکال سکتے ہیں. وہ چاہے فنانس کا پروگرام ہو، وہ چاہے زراعت کا ہو، وہ چاہے آئی ٹی کا ہو، وہ چاہے پانی بجلی کا ہو، کوئی بھی ایشو ہو، الحمدللہ جو پاکستان کے ہمارے پاس جو ٹیم ہے وہ بڑی مضبوط اور پاورفل دماغ رکھنے والے لوگ ہیں. وجہ ان کو لالچ نہیں ہے، وہ صرف ملک و قوم کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. کوئی بھی عام لوگ پارٹی کا ایسا لیڈر، کوئی بھی ایسا کارکن، ایسا ورکر میرے سمیت کسی کو مفاد نہیں، کسی کو لالچ نہیں، سب ملک و قوم کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، سب نسلوں کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں. جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ عام لوگ پارٹی کا مقصد یہی تھا کہ عام لوگوں کی حکومت عام لوگوں کے ذریعے عام لوگوں کے لیے. یہ ڈیفینیشن ہے جمہوریت کی، ٹھیک ہے. اور ہمارا عزم یہی تھا کہ وسائل کے حصول شفاف انداز میں مساوات اور تقسیم کا منصفانہ طرز عمل جو ہے نا وہ سب کو بتایا جائے، اور عام لوگوں کے حقوق عام لوگوں تک پہنچانے کے لیے عام لوگوں کے ساتھ ہم کھڑے ہوں. یہ تب بھی ممکن ہو سکتا ہے جب آپ لوگ میری ٹیم کا، عام لوگ پارٹی کا ساتھ دیں. اگر ہم نظام بدل دیں کس طرح، جب ہمارا کسان، ہمارا مزدور ایک ہو. عام لوگ پارٹی نے ایک شیڈو کیبنٹ کا قیام کیا ہے. الحمدللہ 16 بندوں کی ہماری کیبنٹ ہے، ٹیم ہے جس پہ ہم ورک کر رہے ہیں. 16 بندے اسے ہم بتائیں گے کہ ملک چل سکتا ہے. اگر امریکہ جیسی سپر پاور چل سکتی ہے، برٹش جس نے 100 سال صرف اس خطے پہ قبضہ کیے رکھا اور جس نے ملک چلا کے دکھائے، اور اب بھی وہ 14 بندوں کی ٹیم سے ملک چلا رہا ہے، پاکستان کیوں نہیں چل سکتا؟ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، پاکستان میں 1096 کیوں وزیر، مشیر، چیئرمین، اتنا ٹولا کیوں؟ کیوں ہم اپنے وسائل برباد کر رہے ہیں؟ کیوں ہم اپنا پیسہ برباد کر رہے ہیں؟ مجھے بتائیں. ابھی میں نے جو جمہوریت کا ذکر کیا، عام لوگوں کی حکومت عام لوگوں کے ذریعے عام لوگوں کے لیے، کیا کوئی ایسی چیز 72 ایئر گزر چکے ہیں، کوئی آپ کو پاکستان میں نظر آئی ہے؟ اگر آئی ہے تو عام لوگ پارٹی کی کوئی ضرورت نہیں، عام لوگوں کو جاگنے کی کوئی ضرورت نہیں. اس لیے عام لوگ پارٹی بنائی گئی ہے کہ اس پہ کام نہیں ہوا، عام لوگوں کے لیے کام نہیں کیا گیا. خدا کے لیے ہم آپ سے بار بار ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ جاگیں گے، پاکستان کے مالک جاگیں گے تو تب کچھ ہوگا. اب میں بتاؤں، اگر اس جمہوریت پہ، یہ جو جمہوریت کے سیاستدان جو ٹھیکے دار بنتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ جس جمہوریت کی بات کرتے ہیں وہ آپ تک اس کے سمراٹ پہنچ رہے ہیں؟
क्या आपके इलाके में सफाई का निज़ाम ठीक है, क्या आपके इलाके में जो हॉस्पिटल हैं सरकारी उनका सिस्टम ठीक है, क्या आपके बच्चों को सरकारी तलीम अच्छी मिल रही है, आपके बच्चों की बिल्डिंग ठीक है, क्या आपके बच्चों के उस्ताद आपको वो जो लेवल है उस तरीके से पढ़ा पा रहे हैं, आपके बच्चों को जो चीज़ें चाहिए वो मिल गई हैं, जो पाकिस्तान का आईन है जो कायदे आज़म ने दिया है कि जैसे बच्चा 5 साल का होगा तो उसकी जो तलीम उसकी जो सेहत उसकी जिम्मेदारी रियासत की है। क्या रियासत के जो ठेकेदार हैं 70 साल से जो पाकिस्तान में काबज़ हैं, जगीदराना निज़ाम और वो वडेराना निज़ाम, वो सरदारा सरमायादार निज़ाम, मुझे बताएं आप उससे मुस्तफ़ीद हो चुके हैं? आपको ये चीज़ें मिल चुकी हैं आपके इलाके में? क्या आप थाने जाते हैं तो आपको FIR इजी दर्ज हो जाती है? क्या आपको चोरी आपके घर पहुंचाई जाती है, चोरी का माल आपको मिल जाता है? नहीं भाई, कोई ऐसी चीज़ें नहीं हैं। इसके लिए आम लोग इकट्ठे हुए हैं, इसके लिए ही हम बाहर निकले हैं। अब मैं अहम सवाल आपसे करने लगा हूँ, मुझे बताएं ये जमहूरियत, जैसे ये जितनी पॉलिटिकल पार्टियाँ कहती हैं कि जमहूरियत को ख़तरा है, जमहूरियत को ख़तरा है, आप सुनते हैं अक्सर कहते हैं जमहूरियत को ख़तरा नहीं, इनके मफादत को ख़तरा है, इनकी ज़ात को ख़तरा है, इनके माल को ख़तरा है। इनका पता स्लोगन क्या है? इनका स्लोगन ये है, खाल बचाओ, माल बचाओ, औलाद बचाओ। ठीक है, जबकि ये पाकिस्तान आपका है, इन लोगों का नहीं है, यकीन मानिए। अगर इन लोगों का है तो मुझे बताएं ये अपना और अपने बच्चों का इलाज पाकिस्तान में करवाते हैं? अगर इनका पाकिस्तान है तो उन्होंने बताएं इनके बच्चे पाकिस्तान के स्कूलों कॉलेजों यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं? बिल्कुल नहीं पढ़ते, इसलिए उनको पता ही नहीं पाकिस्तान के मसाइल क्या हैं, पाकिस्तान की प्रॉब्लम क्या है, मेरे गरीब के घर चूल्हा चलता है कि नहीं, और मेरे बच्चे की फीसें जमा होती हैं स्कूलों में कि नहीं। इनको पता ही नहीं कि गरीब का बच्चा किताबें की वजह से स्कूल नहीं जा रहा। इनको पता ही नहीं मेरे कई गरीब बच्चे दुआ ना मिलने की वजह से मर रहे हैं। इनको पता ही नहीं कि लाहौर की बुशरा जो है वो अपने बच्चों को लेकर ट्रेन में खुदकशी कर लेती है, ट्रेन की पटरी पे क्यों खुदकशी करती है, इनको पता ही नहीं। इनको पता ही नहीं इन हुक्मरानों को जो आपके टैक्सों के पैसे से उमरा करते हैं, हज करते हैं, इनको पता नहीं आपकी तकलीफ का। इनको पता ही नहीं कि आपके घर में साफ पानी आ रहा है कि नहीं आ रहा। मेरी आवाम गंदा पानी, जंगलुदा पानी, जहरलुदा पानी पीने पर मजबूर है। इनको बिल्कुल नहीं पता। इनको नहीं पता कि मेरी बेटी जो मेरे घर में बैठी है वो जहेज की वजह से उसकी शादी नहीं हो रही। इनको बिल्कुल नहीं पता कि मेरी बेटी स्कूल इसलिए नहीं जा रही, कॉलेज इसलिए नहीं जा रही कि उस माँ के पास पैसे नहीं है। अगर मैट्रिक पास करती है तो कॉलेज तक पहुंच ही नहीं सकती, उनके पास वसाइल नहीं है। इनको बिल्कुल नहीं पता कि हॉस्पिटल में एक डेड बॉडी और पेशेंट एक बेड पे पड़े हैं। इनको बिल्कुल नहीं पता कि वहां एक्सरे किस तरह हो रहे हैं। इनको बिल्कुल नहीं पता वहां गरीब को मेडिसिन बिल्कुल नहीं मिल रही। इनको बिल्कुल नहीं पता कि मेरे हॉस्पिटल में जो डॉक्टर हैं वो ड्यूटी पूरी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। इनको बिल्कुल नहीं पता कि हॉस्पिटल में जो आए दिन हंगामे होते हैं उसकी वजह क्या है, उन लोगों के मसाइल क्या हैं। खुदा के लिए मैं आम लोगों से मुखातब हूं, क्यों? क्योंकि 2% के बच्चे मुल्क से बाहर पढ़ते हैं, उनको बिल्कुल नहीं पता पाकिस्तान में एजुकेशन सिस्टम कैसा होना चाहिए, उनको बिल्कुल नहीं पता पाकिस्तान के हॉस्पिटल कैसे होने चाहिए, क्योंकि उनके इलाज मुल्क से बाहर होते हैं। मैं अपने मुल्क के गरीब मजदूर किसान मजलूम सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, खुदा के लिए, खुदा के लिए आ वो शेर तो पढ़ें डॉक्टर अल्लामा इकबाल का, मेरा तारीख अमीरी नहीं फकीरी है, मेरा तारीख अमीरी नहीं फकीरी है, खुद ही ना बेच गरीबी में नाम पैदा कर। हम क्यों नहीं जागते, हम क्यों नहीं उठते? हमें अपने हक के लिए उठना होगा। मैं आपसे इसलिए यह बात करना चाह रहा हूं कि पाकिस्तान आपका है, अगर इन लोगों का होता तो ये सहूलियात आपको मिलती। मुझे बताएं ये जितनी सियासत दान थे इनका टेन्योर जो है 40-35-40 साल लगा लें, बाकी फौज रही। मुझे बताएं कि ये 40 साल में असेंबली में क्या कर रहे हैं, आपकी बात कर रहे हैं, आपके इलाके की बात कर रहे हैं, 40 साल से ये आपकी बात ही नहीं कर रहे। कितनी चर्चा करेंगे ये आपकी, कितना बोलेंगे ये? बिल्कुल ये आपके मतलब बात नहीं कर रहे। ये अपने बच्चों की बात करते हैं, अपने कारोबार की बात करते हैं। इनके एम्बेसडर दूसरे मुल्कों में बैठे हैं, वो इनके कारोबार की बातें कर रहे हैं।
और मैं वो जमहूरियत की बात कर रहा हूं, फिर एक दो सुनिए, आप लोग डर जाएंगे। ये वो जमहूरियत की बात करते हैं जो हमारी पहुंच से दूर कर दी गई है। वो जमहूरियत कौन सी है क्या मुझे बताएं? पाकिस्तान में जो वोट डाल सकता है, वो इलेक्शन लड़ सकता है? मुझे कोई पाकिस्तान ये जवाब देगा? जो पाकिस्तान में वोट कास्ट कर सकता है, वो इलेक्शन लड़ सकता है? बिल्कुल नहीं लड़ सकता। मैं आपको उसका जवाब देता हूं। 1 करोड़ रुपए का इन्होंने इलेक्शन यूसी का कर दिया है। 1 करोड़ रुपए का यूसी का इलेक्शन कर दिया है। क्या आपके इलाके में आपके चेयरमैन ने 1-1 करोड़ रुपए इलेक्शन नहीं लड़ा? वो आपके लिए काम करेंगे? वो अपने 1 करोड़ नहीं, वो आपसे 5 अरब निकाल लेंगे। वो कैसे आपकी यूसी तरक्की करेगी? कैसे आपके यूसी में तरक्याती सफाई का निजाम ठीक होगा? हो ही नहीं सकता, क्योंकि वो 1 करोड़ रुपया आपको खिला के, आपको बेच के, आपको खरीद के, वो कहता मैं खरीद के आया हूं, मैंने वोट मूल खरीदे हैं, इन लोगों से वोट खरीदे हैं मैंने। मुझे बताएं, वो जो इलेक्शन था एमपीए का, एमएनए का, वो 1 अरब रुपए का नहीं हो गया? ये जो अभी 2018 का इलेक्शन हुआ है, मुझे बता दें आप, 1 अरब रुपया, 1.25 अरब रुपया, 0.5 अरब रुपया नहीं खर्च हुआ? हुआ है। आप लोग इलेक्शन लड़ सकते हैं? पाकिस्तान के आम लोग इलेक्शन लड़ सकते हैं? बिल्कुल नहीं। ये वो जमहूरियत ही नहीं, इन्होंने आम बंदों से, आम आदमी से, आम इंसान से, ये जो आम सियासत है वो बहुत दूर ले गए हैं। ये उनकी प्लानिंग है, ये उनकी प्लानिंग है कि हम इतनी महंगाई कर दें, इतना महंगा इलेक्शन कर दें कि ये लोग जागे ही ना, ये इलेक्शन लड़े ही ना, ये अपनी आवाज बुलंद ना कर सके, ये हमारे साथ असेंबली में बैठ ही ना सके, ना जिली असेंबली में, ना सूबाई असेंबली में, ना कौमी असेंबली में बैठ ही ना सके। 1 अरब रुपए का आप इलेक्शन लड़ सकेंगे? एक और चीज याद रखें, मैंने जो अभी आपको डॉक्टर इलामा इकबाल साहब का शेर सुनाया ना, मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, खुद ही ना बेच गरीबी में नाम पैदा कर। ये मैंने क्यों दूसरी दफा आपको शेर सुनाया? मैंने, हमें खुद को पहचानना है। ए गाफिल इंसान, अपने आप को पहचान। हम कहां खड़े हैं? हम क्यों लोगों के पीछे भागते हैं? हम क्यों लोगों के पुराडों के पीछे भागते हैं? हम क्यों उन दफ्तरों पर जाकर इनके पीछे पीछे भागते हैं? अपने छोटे छोटे मफाद के लिए। अगर आप खुद आगे आए तो आपको इन लोगों के पीछे नहीं भागना पड़ेगा। क्यों? आप अपने मसाइल जानते हैं, आप अपने बच्चों के मसाइल जानते हैं, आप अपने इलाके के मसाइल जानते हैं, आप साइकिल पर जाते हैं, पैदल जानते हैं। ये प्राडो में बैठे वाला आपके मसाइल नहीं जानता, ये आपके मसाइल से वाकिफ बिल्कुल नहीं है। आम लोग पार्टी का मकसद यही है, आपको बताना, आपको समझाना। खुदा के लिए जागो। ये जमहूरियत को बिल्कुल नहीं हम मानते। हम उस जमहूरियत को मानते हैं जिसमें आम लोगों के बात होती है, जिसमें आम लोगों के लिए काम होते हैं, जिसमें आम आदमी की पहुंच में हर चीज होती है। ये तो बड़े बड़े कंट्रैक्टर हैं, बड़े बड़े ठेकेदार हैं, जो 1 अरब लगा के आएगा वो कोई खरब कमाएगा, वो पाकिस्तान का नहीं सोचेगा, वो आपका नहीं सोचेगा। 5 करोड़ रुपया खर्चा नहीं आता इलेक्शन पे, एक एमपी के इलेक्शन पे 5 करोड़ रुपया खर्चा नहीं आता, 5 लाख आता है, सिर्फ 5 लाख। आप वो भी सरा कि आपने अपना मैनिफेस्टो लोगों तक पहुंचाना है, आपने बताना है कि मैं इस मकसद के बाहर आया हूं। वो एमपीए आपको जो 4.95 करोड़ खर्चा जो आता है ना, वो आपको खिलाते हैं। हम लोगों के ढेरों पर जाके खाते हैं, कभी जलेबियों की शक्ल में, कभी बिरयानी की शक्ल में, कभी तिक्के कबाब की शक्ल में, कभी 2-2 हजार में अपने आप बेचते हैं, अपने वोट बेचते हैं। तो फिर भाई आपको ये भी तो बंदे ऐसे ही मिलेंगे ना, फिर एमपीए एमएनए भी तो आपको ऐसे ही मिलेंगे ना, उनको क्या परवाह है? जाएं बाहर में आप, उनको कोई परवाह नहीं ना। क्यों? आपका बच्चा स्कूल जाता है, पढ़ता नहीं पढ़ता, आपको दवाई मिल रही है नहीं मिल रही, आपकी गैस आती है, बिजली आती है नहीं आती, क्योंकि भाई आपने तो बेचा है। तो ये है खुदी इकबाल की, जिसे हमने पहचानना है, अपने अंदर झांकना है, हमने अपना आप मजबूत करना है। पाकिस्तान तब मजबूत होगा। आप पाकिस्तान हैं, आप मुआशरा हैं, हमने अपने आप को बदलना है। हमने सिर्फ कोशिश करनी है कि हम अपने को बदलें और पाकिस्तान के लिए कुछ करें और एक हो जाएं। इसमें मजीद कह दें, आए हमारा साथ दें, हम लोग पार्टी का साथ देंगे। वो जी मैं कहता हूं जी, ये पढ़ लिए अंडर लाइन, बस पढ़िए ऊपर करो जरा। बदल डालेंगे
निजाम जब एक होगा गरीब और किसान, आए आम लोग पार्टी का साथ दें, आम लोगों के साथ खड़े हों, अपने जैसों के साथ खड़े हों। हम आप जैसे हैं, आप हमारे जैसे हैं, हम एक दूसरे को जानते हैं, एक दूसरे के मसाइल को जानते हैं, हमें आपकी ज़रूरत है, आप आम लोग पार्टी का साथ दें।